हेलो गाइस, दिस इज़ माय फर्स्ट व्लॉग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं अपना लुक दिखा रही हूँ, सड़ी सी शक्ल दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये देखिए मेरी मम्मी आज पता नहीं उनका कैसे मूड आ गया, तो वो जा रही हैं पालक के पकौड़े बनाने। तो इवनिंग का टाइम है, तो चाय और पालक के पकौड़े मिल जाए तो क्या ही मज़ा आ जाएगा। तो देखिए मेरी मम्मी ना पालक के पकौड़ों की तैयारी कर रही हैं। और देखिए देखते ही देखते ये देखिए मेरी मम्मी ना पालक के पकौड़े बना रही हैं। एक्चुअली ना पहले ये डिसाइड नहीं हुआ था, मेरी मम्मी के दिमाग में पता नहीं कैसे अचानक से आज उनका मूड आ गया पालक के पकौड़े बनाने का, तो वो बना रही हैं। देखिए मैं एक्चुअली ना चाय मेरी पहले बन गई थी, लेकिन उनका बाद में मूड आ गया कि लाओ पालक के पकौड़े बनाते हैं, तो मेरी मम्मी बना रही हैं। तो आप लोग देख सकते हैं जैसा कि देखिए कैसे टेस्टी से पालक के पकौड़े बन रहे हैं। देखिए ना कितने टेस्टी लग रहे हैं पालक के पकौड़े। वैसे तो मेरी मम्मी कभी बनाती नहीं है, बट आज पता नहीं कैसे बना रही हैं मेरी मम्मी। सो देखिए पता नहीं आज इनका कैसे। एक्चुअली मेरी मम्मी ना जॉब करती है, तो जॉब से आने के बाद मैं उनके लिए चाय बनाती हूँ, बट आज वो बोल रही हैं लाओ पालक के पकौड़े बनाते हैं। और ये देखिए मेरे यहाँ क्यूट सा बाबू है। वैसे तो बहुत ज़्यादा ये शैतान है, बट फिर भी बहुत क्यूट है ना, तो शैतानी तो थोड़ी बर्दाश्त करनी पड़ती है। वैसे मेरे घर का नहीं है, पड़ोस के घर का, पड़ोस की आंटी का बाबू है। लेकिन ये मेरे घर पे रहता है परमानेंट। परमानेंट ये मेरे घर पे रहता है। और ये देखिए देखिए कितना क्यूट सा है, ये परमानेंट मेरे घर पे रहता है, मेरा बाबू है। और ये ना मेरे घर से भगाती हूँ ना फिर भी नहीं जाता है। देखिए देखिए किस तरह से मेरे घर में, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे लग रहा है इसी का घर है। और अब देखिए मेरी मम्मी ना ब्रेड पकौड़े के साथ साथ थोड़ा सा बेसन रह गया था, तो जो जैसे ब्रेड पकौड़ा नहीं बनता है उसी के साथ, मतलब जैसे ब्रेड पकौड़ा बनता है उसी में, बस इसमें ना केवल भरता नहीं भरता है, केवल बेसन, केवल ब्रेड में बेसन लपेट के देखिए कैसे बना रही हैं। ये भी बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर, अगर आप लोगों ने ट्राई नहीं किया है तो प्लीज़ ट्राई कीजिए इसको। ये रेसिपी भी बहुत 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 अच्छी है एंड बहुत यूनिक है। मतलब अच्छा टेस्टी लगता है। जिसे कड़ू पसंद नहीं है ना, उसके लिए ये एकदम परफेक्ट है। बस पेस्ट बनाइए बेसन का और उसमें लपेट लीजिए और बस तल लीजिए, बन जाएगा। वैसे मैंने कभी बनाया नहीं है, फिर भी मैं आप लोगों को बता रही हूँ क्योंकि मेरी मम्मी बना रही है। वैसे मैंने कभी खुद नहीं ट्राई किया, ये तो मेरी मम्मी बना रही है, तो बस मैं देख रही हूँ। मैंने खुद नहीं अभी ट्राई किया। एक्चुअली मुझे ना पकौड़ा बनाने नहीं आता है, सच बोलूँ तो। देखिए मेरी मम्मी कैसे बना रही हैं पकौड़े। लगभग कंप्लीट होने ही वाला है हमारा पकौड़ा। बन रहा है अभी। हाँ देखिए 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 कंप्लीट होने वाला है, मेरा पकौड़ा बनने वाला है। हाँ मेरी मम्मी का पता नहीं, आज जब ये बनाने बैठ जाती है ना एक्चुअली मेरी मम्मी, तो पता नहीं कहाँ कहाँ की बातें लेके बैठ जाती है, फिर बनाने ही बैठ जाती है। लाओ ये भी बना ले वो भी बना ले, और नहीं बनाएंगी तो नहीं ही बनाएंगी मेरी मम्मी एक्चुअली। दिस इज़, हाँ सच में। ये देखिए मेरे घर की, देखिए सब रेडी, लगभग रेडी हो गया है। हमारा शाम का नाश्ता लगभग रेडी हो गया है। लगभग रेडी हो गया हमारे शाम का नाश्ता। अभी हम लोग देखना, मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है, लेकिन मेरी मम्मी भी खाने नहीं दे रही है। कह रही है जब तक पूरे बन नहीं जाएंगे तब तक हम खाने नहीं देंगे। देखिए मेरी मम्मी लगभग बना रही हैं, लगभग बन गया है ये। और ये देखिए मैं ना फिर से दोबारा चाय बना रही हूँ। एक बार पी के मेरी ख़त्म हो गई चाय, तो मुझे ना चाय एक्चुअली बहुत पसंद है, क्योंकि मैं दोबारा चाय बना रही हूँ पकौड़े साथ में खाने के लिए। देखिए ना मुझे इतनी नहीं चाय, और मेरी पड़ोस की आंटी भी बोल रही हैं कि मुझे भी पीनी है। पकौड़े बने ना तो सबको थोड़ा थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। अब देखिए ये देखिए हम लोग नाश्ते कर रहे हैं। ये देखिए हमारा तैयार हो गया। फाइनली वो टाइम आ गया जब हम लोग वेट कर रहे थे जिस टाइम का। ये देखिए मेरा भाई, मेरा कुत्ता सा भाई है, ये देखिए कैसे फ़ोन में घुसा हुआ है और ठूस रहा है कैसे। ये देखो ये है क्यूट सा। इट्स अ वेरी क्यूट बट इट्स वेरी शैतान नो। और ये देखिए हमारा नाश्ता हो रखा है। और ये देखिए ये रात का टाइम हो गया है, और देखिए मैं पढ़ाई कर रही हूँ क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। मैं पढ़ाई कर रही हूँ और साथ में देखिए मेरा खाना भी बन रहा है। पढ़ाई कर रही हूँ साथ में मेरा खाना बन रहा है। देखिए आप लोग, क्या करूँ, मजबूरी है भाई, खाना बनाना पड़ेगा। खाना खाना भी ज़रूरी है और पढ़ाई भी। ये देखिए मैं पढ़ाई कर रही हूँ साथ में। मेरी शक्ल, उफ हाय, नज़र न लग जाए मेरी शक्ल को, कितनी क्यूट है ना। देखिए मेरे को बैठने की तमीज़ नहीं है।
देखिए मैं पैसे पढ़ाई कर रही हूँ, मुझे पढ़ने का मन तो नहीं होता फिर भी मैं पढ़ती रहती हूँ, क्या करूँ, मम्मी डांटती है बहुत मुझे। इट्स रियली यार।